सेपटे लगाण वर्षा सुबर्णपुर जिले में देखा बन्या परिस्थिति जिलार तरबा अंचल दे जाइतबा तेल नदी सुक्तेल और निवृत्ति नदी में जलस्तर वृद्धि पाई। तरबा ब्लॉक चारबटा ब्राह्मणी पंचायत विभिन्न गाँव एवं पानी घेर में रहा सहित बाह्य जगत विच्छिन्न हो जाए। सेपटे सुक्तेल और निवृत्तिर बन्या जल बलांगीर खोर्धा 57 नंबर जातीय राजपथ उपर चलुवर सोनपुर बलांगीर और सोनपुर तरबा को जोगाजोग विच्छिन्न हो जाए। खारी कुमुंडे पीडब्ल्यूडी रास्तार मेंढा अड्डा मझे रास्ता उपर चली 3 फुट उच्चर पानी। एथि मेंढा राणीसरड़ा देउलपदर सह प्राय 8टी पंचायत लोके जांच कर न पारि असुविधार सम्मुखीन होती। सेपरि राणीसरड़ा पंचायत लोके एपटे डुंगुरीपाली अंचल एस रामपुर एमडीआर 39 मुख्य रास्तार कुड़ाडेरा छकरे रास्ता उपर चलुँ 5 फुट उच्चर पानी फल गमनागमन ठप हो पड़ी। वर्षा पानी घरे पशिवर कुड़ाडेरार 15टी परिवार अति दयनीय अवस्था अच्छा। किसी घर भांगी जाइए। सेपरि बिनिका अंचल प्रबल वर्षा होता जमापड़ी। जिलार बन्या स्थिति संपर्क में अधिक सूचना देते आमर सोनपुर प्रतिनिधि रवींद्र होता। गत किछि घंटा धरि लागि रहितबा लगाण वर्षा सुवर्णपुर जिले में बन्या परिस्थिति सृष्टि होइछि। विशेषकर सोनपुर जिलार तरभा ब्लॉक जो नयकुड़िया अंचल रही से अंचल में बन्या परिस्थिति गंभीर होइछि। आमे वर्तमान सोनपुर बलांगीर रास्ता अच्छु। एठी रास्ता कटअफ होइछि। रास्ता उपरे बन्या जल प्रवाहित होइछि। सुक्तेल नदी रे एवं निवृत्तिर पानी आसी रास्ता उपरे पानी जाउछि एवं जोगाजोग विच्छिन्न रहिछि। एठी किछि लोक अछंती सीधा सड़क तमनकर प्रतिक्रिया नबा आंगु आगे कहबे केते बड़ पानी बढ़लानो एवं केता रास्ता कटअफ अछि। हाँ 2-3 घंटा आगु पानी बढ़ला बहुत स्पीड पानी बढ़ुची। रास्ता 2 घंटा है कटअफ होकर अच्छे तो बहुत स्पीड पानी बढ़ुचे। आमर निवृत्ति सुक्तेल नदी भी पानी बढ़ुचे। ठकोपाली झारतरबा घाटकंतरा को पूरा पानी घेरी देलानी। तापटे आमर सुक्तेल ब्रिज रे भी पानी कटअफ होगा लगी। पानी बहुत स्पीड बढ़ुचे 2 घंटा है बहुत बाधा प्राप्त होचे। बलांगीर सोनपुर तरभा भी जबार लगे बहुत असुविधा होचे। एबे तो 2 घंटा होगा रास्ता बंद होचे। लोक बहुत असुविधा भी होचे जीवार आवार लगी। निश्चित भाव में जीवा आसबार लोक मैंने असुविधा भोगुंट जेहेतु बन्या पानी धीरे धीरे बढ़ुची। आउ जन प्रतिक्रिया नवा आमको कहे तरभा अंचल में बन्या किभली प्रभावित कर लोक तरभा अंचल बन्या बहुत प्रभावित कर ब्राह्मणी गाँ तरभा ब्लॉक ब्राह्मणी पंचायत पूरा बाह्य जगत विच्छिन्न होती। पूरा तेल नदी पानी पूरा नदी को पूरा चारिपटू घेरी। लोक मैंने बाहरी पार ना जो तरभा नदी पूरा ये ब्राह्मणी नदी पाखे गोटे जो ब्रिज अच्छी से ब्रिज पूरा 10 फुट पान जाऊे। सोनपुर बलांगीर रास्ता पूरा भी 3-4 फुट पानी जाऊे। सोनपुर बलांगीर रास्ता पूरा बाह्य जगत विच्छिन्न हो। निश्चित भाव बाह्य जगत विच्छिन्न होती जहाँ आप कहते तो प्रशासनिक अधिकारी मैंने पहुंची काଣା नहीं एत बेला पर्यंत कहीं प्रशासनिक अधिकारी नहीं पहुंची बार। पानी बढ़ुचे धीरे धीरे कि काଣା कहे पानी तो बहुत जोर बढ़ुची सर। निश्चित भाव में जहाँ प्रतिक्रिया रखुते धीरे धीरे जलस्तर बढ़ुची और तरभार विभिन्न नदीकूलिया अंचल जहाँ पानी घर रही प्रशासनिक अधिकारी कहीं पहुंची नथिबार अभियोग करछन्ती। एवं धीरे धीरे जेहेतु जलस्तर बढ़ी बढ़ी चलती लोकों मनर आशंका बढ़ी बढ़ी चली। मोटामोटी भाव एवं जो देखा जिलार विभिन्न स्थान को जोगाजोग विच्छिन्न हो जाए। मुख्यतः सोनपुर बलांगीर रास्ता जो रोचे घाटकंतार रास्ता उपर जलस्तर बढ़िबार लगी। जोगाजोग संपूर्ण विच्छिन्न रही। सोनपुर जिला घाटकंतारू रवींद्र होता ओटीवी।